भाईजान इसकी झालर पहले आपको चेक कराऊं ना, सहीवाल बछड़े की तरह है माशाल्लाह जी। ये आप चेक कर ले माशाल्लाह। ये देखें रटोरिया के माशाल्लाह। ये बकरियां होती हैं। ये आप इसका और नकोड़ा चेक कर लें और कम झालर से भी कम देख लें। अगर इनके वजन के ऊपर रखे ना, माशाल्लाह ये आ रहा है जी हुसन का शहजादा। हर सफ़ेद दिखने वाला बकरा जो है वो राजनपुरी नहीं होता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है मेरे तमाम भाई देखने और सुनने वाले बखैर वसीयत होंगे। आपका भाई मोहम्मद इस्माइल आज पहुंच चुके हैं आपको शौक करवाने के लिए बर्बरी बकरियों का, और उसके बाद जो राजनपुरी बकरियां इंशाल्लाह। ब्रीड आप चेक कर लें माशाल्लाह। ये देखें रटोरिया के माशाल्लाह। सूरती चेक कर लें, एक से बढ़ के एक है। ये ओरिजिनल ब्रीड में आ रही हैं। नासिर भाई क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, ये आप कब से शौक कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह 4-5 साल से। 4-5 साल से। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये कौन सी ब्रीड है? ये हमें तो देखने वालों को थोड़ा सा हरन कराज जो होती है ना ब्रीड, हरन कराज इसको बोलते हैं, बर्बरी नस्ल, प्योर है ये। प्योर असल ब्रीड की। अच्छा माशाल्लाह। ये हमें चेक करवा लें, इनमें से ये गब्बन है या खाली हैं? ये इसमें 3 तैयार हैं अच्छा, और 3 दोनों क्रॉस हुई हुई है। और ये बाकी जो पट्टे हैं? हाँ वो पट्टे वो भी क्रॉस हुई हुई है। नंबर 1 पे ये देखें, चेक करें। अच्छा माशाल्लाह, ये आप चेक कर लें। 4 बच्चे देती है। ये वो ब्रीड है मेरा भाई जो 2 से ज़्यादा बच्चे देती है। 3 बच्चे भी दे सकती है, इनमें से 4 भी दे सकती हैं। ये नस्ल किस लिए बेस्ट है आपको? क्यों ये अच्छी लगती है? इसमें क्या खूबी है? क्योंकि इनका खर्चा कम है, बाहर लेकर जाते हैं, ये खुद ब खुद खाती हैं। अच्छा, और हाँ इधर आते हैं बस पानी वगैरह, थोड़ा सा घास वगैरह दे देते हैं, बाकी खुद खाने पीने वाले जानवर है। इनका कोई टेंशन नहीं, इनको वहाँ पे बांधो यहाँ पे बांधो नहीं। अच्छा, जिस भाई के पास ये चराई का सिस्टम हो ना तो उसके लिए ये बेस्ट है। ये आप खुला छोड़ देंगे, ये चार के माशाल्लाह ये घर वापस आ जाएंगे, ये पेट खुद ही भर लेंगे। इनमें ये खूबी होती है। और बाकी और अल्हम्दुलिल्लाह जो राजनपुरी बकरे हैं ये भी आपको चेक करवाएंगे, और लास्ट में आपको नासिर भाई का नंबर भी लेके देंगे। शौक आप इसका चेक कर लें। अगर शौक अच्छा लगे तो मेरा भाई वीडियो को भी लाइक कर दें। हम भी आप दोस्तों के लिए आए हैं, शौक आपका पूरा हो इंशाल्लाह से। माशाल्लाह। नासिर भाई ये कौन सी नस्ल है? ये अंबरसरी बीटल नागरिन। ये जो इनकी बकरियां होती है ना 5 किलो 6 किलो दूध देती है माशाल्लाह। ये बकरियां होती हैं। ये आप इसका और थोड़ा चेक कर लें और कम झालर से भी कम देख लें। अगर इनके वजन के ऊपर रखे ना, कम से कम 5 मन 5.5 मन 6 मन इनका वजन होता है। अच्छा, अभी आपने ये ब्रीडर रखा हुआ हाँ, है? ये ब्रीडर रखा है। बकरियां तो नहीं है इस नस्ल में? हाँ, बकरियां हैं आपके पास? बकरियां हैं लेकिन हमने सेल कर दिया। अच्छा, क्योंकि ये बस अब ब्रीडर हमने रखा हुआ है, अब इसको भी सेल करना है। अच्छा माशाल्लाह जी। हाँ, ये दांतों में क्या है? ये 6 दांत 6 दांत में आ रहा है। अच्छा माशाल्लाह 6 दांत में आ रहा है। उसके बाद आपको जो राजनपुरी बकरे हैं छोटे, ये भी आप चेक कर लें। ये भी नासिर भाई के पास मौजूद होते हैं। इसके फार्म पे हम आए हैं और ये आप बकरे चेक कर लें माशाल्लाह। ये नेक्स्ट कुर्बानी के लिए है ना? हाँ हाँ इंशाल्लाह। ये सारे खीरे हैं? सारे खीरे हैं। एक एक करके आपको चेक करवाते हैं माशाल्लाह। ये चेक करें, ये पहले नंबर पे आ रहा है और ये आ रहा है नंबर 2 पे माशाल्लाह। ये भी चेक करें। नासिर भाई अपना नंबर भी बता दें ताकि कोई दोस्त जो शौक करना चाहता है उसको आप ये शौक करवाएंगे ना? अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस वीडियो कॉल पे ऊपर दिखाऊंगा, जितने भी जानवर चाहिए वो भी इनको दूंगा। मोबाइल नंबर बता दें अपना। 0315 670 50 89। एक और बकरा मैंने देखा वो बड़ा प्यारा है, वो लास्ट में आपको चेक करवाऊंगा। उधर अलहदा बंधा हुआ है सबसे ना, वो यानी कि शौकिया तौर पे। जी बिल्कुल, वो बिल्कुल टॉप क्लास का है। वो आप देखेंगे ना तो इंशाल्लाह आपका दिल खुश होगा, शौक भी आपका पूरा होगा माशाल्लाह। ये चेक करें। और उसके बाद ये वाला आ रहा है माशाल्लाह, ये भी चेक कर लें। अच्छा माशाल्लाह, ये भी इसी भाई के पास मौजूद है। ब्रीडर आप चेक कर लें। ये दांतों में क्या है? दांतों में 2 दांत है। ये फ्रेश 2 दांत चेक करवा इसके। फ्रेश धुंधा होगा। ये भी ब्रीड कर ले। ये ब्रीडर के लिए रखा हुआ है ना आपने? माशाल्लाह ये भी ब्रीडर के लिए है। चीज आप चेक कर लेना। थोड़ा भी ईद का सीजन था ना, अब ईद का सीजन खत्म हो गया, बड़े बकरे जिसके पास भी थे सब खत्म हो गए। हाँ, अभी हमारे पास आपने देखे कम से कम 50 बकरे से भी ज्यादा होता है। आज देखे सिर्फ 2 बकरे आपको चेक करें, वो ब्लैक वाला शेरे में, और एक ये और एक और भी है, 3 बकरे टोटल। अच्छा, बाकी सेल हो गए हैं या? सारे बकरे सेल हो गए। ये सिर्फ शौकिया पीस रखे होते हैं, जिनके पास बकरे होते हैं, ब्रीडर नहीं होते। सही है, के लिए हमने रखे हुए हैं। अच्छा माशाल्लाह जी। और भी है, एक से टॉप क्लास का ब्रीडर है इंशाल्लाह। इनका जो छोटा बच्चा है समझ लो कि अनमोल ही रहा है, वो आपको चेक करवाऊंगा इंशाल्लाह। आपका दिल खुश होगा इस तरह की चीज़ें देख के। अच्छा माशाल्लाह, ये आ रहा है जी हुसन का शहजादा।
हर सफ़ेद दिखने वाला बकरा जो है वो राजनपुरी नहीं होता। नासिर भाई, इसमें आपको कौन सी चीज़ अच्छी लगती है इस बकरे की, कौन सा पॉइंट अच्छा लगता है? व्यूअर देख रहे हैं वीडियो ना, उनसे कमेंट में पहले आप पूछें। अच्छा, कमेंट्स करके दोस्त बताएंगे कि इंशाल्लाह से ये किस क्वालिटी में और कैसी खूबसूरत नस्ल है। ये आप चेक करें, इसके मुकम्मल पॉइंट, आप झालर देखें, इसके कान देखें और नकोड़ा भी चेक करें और ये पीछे से पूंछ भी देख लें माशाल्लाह। ये आप बोल रहे हैं ना शौक के क्या देखें भाई ना, इसकी झालर पहले आपको चेक कराऊँ ना, सहीवाल बछड़े की तरह है माशाल्लाह जी। ये आप खूबसूरती चेक कर लें। अगर आप शौक करना चाहते हैं या बकरियों के लिए रखना चाहते हैं तो ये मेरा भाई बेस्ट नस्ल है। राजनपुरी वैसे सफ़ेद हर बंदा कहता है कि राजनपुरी है, राजनपुरी नहीं होता, वो प्योर नस्ल ये होती है मेरा भाई। आप शौक करें, इस तरह की चीज़ें रखें तो माशाल्लाह आपका शौक पूरा होगा। ये देख के इंशाल्लाह आपने माशाल्लाह ज़रूर करना है। तो ये दांतों में क्या है? खीरा बच्चा है। खीरा है अभी माशाल्लाह ये खीरा बच्चा है। आप दांत इसके चेक कर लें ज़रा, चला इसको छोड़ दें माशाल्लाह। ये देखें, ये इस नस्ल के आपके पास होते हैं या ये सिर्फ एक ही है? नहीं होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, काफ़ी तादाद में होते हैं। अच्छा माशाल्लाह। ये आप इस नंबर पे रब्ता करें जो आपको मैंने लेके दे दिया है। तो इस पे आपको इस तरह के बकरे या बकरियां आप लेना चाहते हैं तो आप इस भाई पे इंशाल्लाह रब्ता करें, आपको मुनासिब प्राइस में अच्छी क्वालिटी में इस तरह के जानवर